लोग कहते हैं कि मुंबई इज अ सिटी ऑफ ड्रीम्स, अ सिटी दैट नेवर स्लीप्स, एंड आई थिंक इट्स बिकॉज ऑफ द साउंड्स ऑफ मुंबई। सी सुबह सुबह उठो, कंस्ट्रक्शन की ऑर्केस्ट्रा चल रही होती है, फिर आप सड़क पे निकलो तो नेशनल ज्योग्राफिक दिख रहा है सब जगह पे। ट्रैफिक में अटक जाओ तो सब ऑटोमोबाइल और जी। और इतना करके फाइनली जब आप घर पे आते हो ऑफिस से थके हारे, बॉस की गालियां खा के, तो रैंडमली दिवाली के फटाके सड़क पे या फिर जश्न का जुलूस, by the end of it you just like you guys see the obvious paradox, the city of dreams that never lets you sleep, क्योंकि सपने देखने के लिए सोना भी तो पड़ता है। सोने देते क्या है बहनचोद,